الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد حاضرين الكرام آج إن شاء الله ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توفیق سے ایک نیا سلسلہ شروع کر رہے ہیں جس کا عنوان ہے سیرت الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اور آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ انٹروڈکشن بیسیکلی تعارف اور کچھ نہ کچھ سیدنا آدم علیہ السلام ہمارے اور آپ کے سب کے والد گرامی ان کی کچھ نہ کچھ زندگی کے واقعات پڑھیں گے انشاءاللہ العزیز اور انبیاء علیہ السلام وہ ہستیاں ہیں کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزدیک پوری کائنات میں سے چوزن اور پسندیدہ افراد ہیں اور جو میں نے شروع میں جہاں سے شروع کیا الحمدللہ کے بعد جب سلام علی عبادہ الذین اصطفا اللہ کی سلامتی ہو ان لوگوں پر جنہیں اللہ نے چن لیا تو سب سے بڑھ کر سب سے اونچے اور سب سے بہترین چنے ہوئے لوگ انبیاء علیہ السلام ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب انسان کو اس زمین پر بسایا تو اس کی جہاں مٹیریل حاجات کے لیے پورے پورے انتظامات فرمائے اس کی پیدائش سے پہلے اور اس کے پیدا ہوتے وقت اور پیدا ہونے کے بعد اور مرتے دم تک طرح طرح کے انتظامات کیے اسی طرح اس کی ہدایت کا کہ کس طرح وہ زندگی گزارے کیا زندگی گزارنے کا طریقہ صحیح ہے اور کیا غلط ہے اس کا بھی انسان اتنا ہی محتاج ہے جتنا کھانے پینے کا اور زندہ رہنے سہنے کا اور مکان کا اور ہوا کا محتاج ہے بلکہ بعض لحاظ سے اس کا اس سے بھی زیادہ محتاج ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کا بھی پورا بندوبست فرمایا اور وہ بندوبست تھا انبیاء کا سلسلہ یعنی نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ جاری فرمانا تو اور جو پہلے نبی اس زمین پر جو پہلا انسان اس زمین پر بسایا گیا وہ نبی تھے اور وہ حضرت آدم علیہ السلام تھے تو لہٰذا ان کی سیرت کو پڑھنا یہ ایک انتہائی اہم معاملہ ہے اور قرآن کریم جو ہے وہ ہمیں مسلسل انبیاء کے بارے میں یعنی نبیوں اور رسولوں کے بارے میں مختلف واقعات اور ان کے باتیں اور ان کے معاملات بتاتا رہتا ہے شروع سے لے کے آخر تک قرآن پاک میں یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے اور یہ ہماری انسانی تاریخ کا وہ چیپٹر ہے جو آرکیولوجیکل ایکسکویشن سے حاصل نہیں ہوتی ہے جو بیچارے انگریز لوگ ہڈیاں شڈیاں کھودتے رہتے ہیں کبھی ادھر پوری دنیا میں پھرتے رہتے ہیں کہیں سے ان کو ڈائنوسور مل رہے ہوتے ہیں کہیں سے مچھلیاں مل رہی ہوتی ہیں کہیں سے فاسلز پتہ نہیں کیا کیا ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہے ڈھونڈیں مگر یہ وہ چیز ہے جو آپ اپنی جد و جہد سے حاصل نہیں کر سکتے تھے اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی وحی کے ذریعے ہماری رہنمائی نہ فرماتا اور حقیقتاً یہ اس سے بہت زیادہ قیمتی معلومات ہیں بلکہ یہ اہم ترین معلومات ہیں ہماری زندگیوں کے لیے تو ان کو جاننا بہت ضروری تھا اسی لیے اللہ نے جگہ جگہ اپنی کتاب میں ہمارے لیے ان کی زندگیوں کو واضح کیا ان کے بارے میں ہمیں بہت تفصیل سے بتایا اگین اور قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے میں تورات اور انجیل کو بھی میں آئی ہیو گون تھرو پڑھ چکا ہوں اور ان میں بھی جو باتیں ملتی ہیں قرآن کریم میں اس سے بہت فرق اور بہت زیادہ اور بہت اہم تفصیلات ہیں جو وہاں پہ ملتی ہی نہیں ہیں وہ تو ہم پڑھیں گے بعد میں انشاءاللہ جب ساتھ ساتھ انبیاء کے معاملات پڑھیں گے تو یہ بڑا ہی اہم جو ہے معاملہ ہے جس کو ہمارے لیے جاننا بڑا ضروری ہے اور پوچھا جا سکتا ہے کہ بھئی انبیاء کو پڑھنے ہمیں کیا فائدہ ہے کیوں جاننا ضروری ہے تو اس کے کئی آنسرز ہیں دیر آر مینی پوائنٹس نمبر ون یہ سب سے پہلا اور سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے اللہ پاک قرآن کریم میں سورہ الاعراف میں فرماتا ہے فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ اس آیت میں دو آرڈرز ہیں پہلی بات یہ ہے کہ آرڈر ہے کہ یہ پڑھو یہ کام کرو یہ قصے سناؤ ٹھیک ہے جو سنانا بھی فرض ہے تو سننا بھی فرض ہے
और ये बड़ा सीरियस मैटर है, ठीक है। कोई ये अल्लाह ताला का ऑर्डर है, जब ऑर्डर है तो इसका मतलब है अगर हम इसमें मेहनत करेंगे और ये सुनेंगे और इसको अच्छी तरह इनको गौर फिक्र करेंगे तो ये हमारे लिए इबादत काउंट होगी। अल्लाह के हुक्म में कोई भी काम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करना ये इबादत की डेफिनेशन में शामिल है, ये बात समझ लीजिए अच्छी तरह। दूसरी बात ये कि साथ ही इसमें ऑर्डर दिया है लअल्लहुम यतफक्करून, ताकि वो इसमें गौर व फिक्र करें। वो कौन है? वो हम है ना, तमाम इंसान उसमें शामिल है। तो ये गौर व फिक्र का मुतकाजी है, यानी इसमें गौर व फिक्र ज़रूरी है। ये भी अल्लाह का ऑर्डर है और ये बड़ा संजीदा मामला है। ये हम कोई तफरी नहीं कर रहे हैं, कोई एंटरटेनमेंट नहीं है कि चलो किस्से कहानियाँ गप्पे सुन रहे हैं। किस्से कहानियाँ बहुत होंगे इंशाल्लाह, निरे किस्से हैं, लेकिन हर किस्से से हमने सबक हासिल करके अपनी ज़िंदगियों में उसको अप्लाई करना है, उसके बगैर फ़ायदा नहीं है, ठीक है। दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि भी इसमें गौर इन किस्सों को सुने और इनमें गौर फिक्र करें ताकि हमें उससे सबक हासिल हो। इंशाल्लाह वो साथ साथ असबाक पढ़ते जाएंगे इंशाल्लाह। नंबर 3, ताकि हम इनकी पैरवी करें। ये वो लोग हैं, ये वो हस्तियां हैं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत की। ये अल्लाह की तरफ से अम्बिया को परमानेंट एवर लास्टिंग सर्टिफिकेट मिल गया है, ठीक है, कि अब उनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई। फब हुदा हो मुक्तदिह, तो तुम उन्हीं की हिदायत की पैरवी इख्तियार करो। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और फिर उनके वास्ते से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरी उम्मत मुस्लिमा को ये हिदायत की गई है कि आपने अम्बिया की हिदायत पे चलना है, ठीक है। अम्बिया को अल्लाह ने इस आयत के ज़रिए हमारे लिए आइडियल्स और रोल मॉडल्स बना दिए, मिसाली नमूना। ज़रूरी है कि अपने आइडियल्स को और रोल मॉडल्स को अच्छी तरह सीखें। इंसान लाजमन रोल मॉडल का मोहताज है बचपन से लेके आखिर तक। आपने देखा होगा अक्सर लड़के अपने वालिदों के अंदाज़ में, जो लड़का होता है ना आमतौर पे वालिद के अंदाज़ में गुफ्तगू करता है, बाज़ वक़्त बिल्कुल एक तरह बात कर रहा होता है, बल्कि मैंने देखा है कि बाज़ वक़्त चलते भी बिल्कुल जैसे वालिद साहब की चाल होती है वैसे बच्चे की, लड़के की चाल होती है, चलने का अंदाज़ तक खुद ब खुद सब कॉन्शियसली बग़ैर जाने इंसान किसी ना किसी को कॉपी कर रहा होता है। ये रोल मॉडल की बहुत अहमियत है इंसानी ज़िंदगी में, और अगर हमें अच्छे रोल मॉडल नहीं मिलेंगे तो हम बुरों को बना लेंगे। तो लिहाजा ज़रूरी है कि हम अच्छों को रोल मॉडल बनाएं। और इनके बारे में अल्लाह फरमाता है नहनु नकुस्सु अलैका अहसनल कससी बिमा औहैना इलैका हादल कुरआन, और हम आपके सामने बेहतरीन बयान पेश करते हैं। बेहतरीन इसलिए हैं कि ये उन बेहतरीन लोगों के बारे में है। एक तो सोर्स बेहतरीन है अल्लाह सुबहान व तआला, और जिनके बारे में बात बता रहा है यानी अम्बिया अलैहि सलाम, वो तमाम इंसानों में से बेहतरीन इंसान है, ठीक है। तो ये इसलिए ये हमारे रोल मॉडल्स हैं, इनके पीछे हमने चलना है, इन्हीं की लाइफ्स को हमने फॉलो करना है। इस बात को अच्छी तरह जहन नशीन कर लीजिए। चौथी बात वो भी बड़ी ज़रूरी है, वो ये है कि इनकी यानी अम्बिया अलैहिस्सलाम की मोहब्बत हमारे दिलों में आ जाए। जिससे मोहब्बत होगी इंसान उसी की पैरवी करेगा, और हदीस मुबारक में आता है कि इंसान का हशर उसी के साथ होगा जिससे वो मोहब्बत करता होगा। और कहते हैं कि सहाबा इस हदीस को सुनकर सबसे ज़्यादा खुश हुए थे, ठीक है, कि इंसान उसके साथ होगा जिससे उनके दिल में मोहब्बत होगी। सहाबा ने पूछा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो ऊंचे ऊंचे दर्जात में होंगे, तो हम बेचारे कहाँ आपसे जन्नत में, जब हम चले भी गए तो आपसे कैसे मिलेंगे, कैसे आपके साथ हमारा क्या मामला होगा, आप तो अपने बहुत बड़े आला दर्जात में होंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान उसी के साथ होगा जिससे उसको मोहब्बत होगी, जिससे उसके दिल में मोहब्बत होगी। और तो हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि इससे बढ़कर किसी चीज़ से हमें खुशी नहीं हुई, कि बहरहाल सहाबा सबसे बढ़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले थे, तो उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी हुई। और ज़ाहिर है अगर अम्बिया से मोहब्बत करेंगे और उनका हमें साथ नसीब होगा तो ये ऑटोमेटिकली ये सक्सेस है। उलाइकल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम, सूरह मरियम आयत 58। भी तो अल्लाह ने उनको सक्सेस का भी सर्टिफिकेट इसी ज़िंदगी में दे दिया है, ठीक है। तो ये सूरह निसा में भी यही आयत है, ठीक है, इससे मिलते जुलते अल्फाज में ही है। अच्छा जी,
तो ये अब आपने अच्छी तरह समझ लिया कि ये हमारे पास हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा इंतहाई ज़रूरी है, याद रखें, लेकिन उससे पहले चंद हम बेसलाइन इंफॉर्मेशन के तौर पर चंद बातें करना ज़रूरी समझते हैं। पहली बात ये कि कितने अंबिया आए, तो बाज़ रवायतों में आता है उनकी तादाद के बारे में मिलता है, मगर वो तमाम रवायात ज़ईफ़ हैं, और जो उनमें सबसे मशहूर हैं वो 124,000 या 120,000 नबी आए, और उनमें से 315 रसूल थे। और कुरान करीम जो है वो हमें तादाद की तरफ रहनुमाई नहीं करता, प्रॉब्ली इसलिए कि उससे हमें कोई एक्चुअल फ़ायदा हासिल नहीं होता। कुरान करीम 3 या 4 जगह बताता है सिर्फ इतना कि वरसुलन लम नक्सुस हम अलैक, और ऐसे बहुत से रसूल जिनका हमने तुमसे तज़करा नहीं किया। ठीक है, और भी ये सूरह गाफिर में भी आता है, सूरह निसा में, मुख्तलिफ जगहों पर ये इसी इन्हीं अल्फाज से मिलती जुलती, और ये भी आता है कि और बहुत से ऐसे कुरून गुजरे, ऐसे बहुत से ज़माने गुजरे कि जो दरमियान में गुजरे जिनका जिक्र तुम्हें नहीं बताया गया। तो ये याद रखें, ये सारी रवायात ज़ईफ़ हैं। दूसरी बात यह कि रसूल और नबी में क्या फ़र्क है, ये दोनों अल्फाज बार बार इस्तेमाल होंगे, तो इतना तो कुरान करीम से वाज़े तौर पे मालूम होता है कि नबी आम है और रसूल ख़ास है, यानी तमाम रसूल नबी भी थे लेकिन तमाम नबी रसूल नहीं थे। ठीक है, इट इज़ पॉसिबल कि कोई एक नबी हो लेकिन वो रसूल ना हो, लेकिन जो रसूल होंगे वो नबी भी होंगे ऑटोमेटिकली। और नबी नबा से है, ख़बर देने वाला, और बाज़ लोगों का ख्याल है कि नबी का मादा है ऊंचाई, यानी जो आम लोगों से बुलंदी पे हो। ये दोनों माने, असल में नबा भी ऊंचाई से है। पुराने ज़माने में होता था कि ऑब्जर्वेशन पोस्ट पे ऊपर खड़ा होकर एक शख्स जो है ना वो देख रहा होता था भी दुश्मन का लश्कर अब आ रहा है, कितनी दूर रह गया, या जो तजारती काफिला जिसने आना था वो आ रहा है कि नहीं, किसी के आने के आसार हैं, तो वो ख़बर देता था। तो असल में जो ख़बर देने की भी रूट है वो ऊँचाई से ही है। बहरहाल, तो नबी वो है जिसको इंग्लिश में आप कहेंगे प्रॉफिट, ख़बर देने वाला, और नबी हमें अल्लाह की तरफ से ख़बरें पहुँचाते हैं अलैहिस्सलाम। और रसूल जो है वो रिसाला से है, यानी पैगाम, जिसको इंग्लिश में कहेंगे मैसेंजर। और नबी की जमा है अंबिया, नबी वाहिद है और जमा है अंबिया, और रसूल वाहिद है और उसकी जमा है रसूल, और इंग्लिश में कहेंगे मैसेंजर। और इसमें उलमा की आरा है, एग्जैक्ट नहीं किसी को भी पता, बाज़ लोगों का ख्याल है कि जिस शख्स को एक नई शरीयत दी गई हो या कोई नया कानून दिया गया हो वो रसूल होगा, और जो पुरानी शरीयत पर ही चलेगा वो नबी होगा। और बाज़ लोगों का ख्याल है कि जिसकी कोई अलग उम्मत होगी या किसी अलग कौम में मबऊस किया गया होगा तो वो रसूल होगा, और जो एक ही कौम में पैदर पे अगर आएंगे तो वो अंबिया होंगे। वल्लाह आलम, ये मुख्तलिफ आरा हैं, इनमें से 100% कोई भी राय ठीक नहीं हो सकती, क्योंकि इनमें से हर एक के बरखिलाफ़ भी मिसालें मौजूद हैं, ये अल्लाह को ही पता है, हमें इससे ज़्यादा डिटेल नहीं मालूम। इससे पहले कि हम आदम अलैहिस्सलाम का तذکرہ करें, थोड़ा सा आगाज़ तख्लीक़ के बारे में भी जान लें, बहुत ही थोड़ा सा। इस पर वैसे पुरानी कुतुब में मसलन अलबिदाया व नहाया में बहुत तवील उन्होंने चैप्टर्स लिखे हैं कुरान और हदीस की मदद से, और मुख्तलिफ तफसीरी रवायात और इसराइली रवायात की मदद से भी, तो लेकिन हम उस सब में नहीं जाएंगे, ना हमारा वो टॉपिक है। बहरहाल, ये समझ लीजिए कि अहादीस से और कुरान से हमें मालूम होता है कि आगाज़ तख्लीक़ से पहले अल्लाह सुबहाना व ताला था, अल्लाह से पहले कोई नहीं था, और उस वक्त अल्लाह के सिवा भी कोई नहीं था, अकेले अल्लाह सुबहाना व ताला थे। ठीक है, और फिर ये भी अहादीस से मालूम होता है कि ये, और ये मुस्नद अहमद, अबू दाऊद और तिरमिज़ी और तबरानी में हदीस है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम को पैदा फरमाया, और बाज़ रवायतों में आता है कि तमाम दूसरी मखलूक़ात के पैदा करने से 50,000 साल पहले कलम को तख्लीक़ फरमाया। फिर उसको हुक्म फरमाया कि लिख दे, उसने पूछा ए रब क्या लिखूँ। अब देखें, कलम है, पता नहीं कौन सा ये कलम है, हम तो नहीं जानते, ये हमारा आज का कोई जो हमारे शेफर पार्कर तो नहीं होगा, है ना, कोई और ही कोई ख़ास अल्लाह का कायनाती कलम है। और वो अल्लाह से सवाल जवाब कर रहा है, अल्लाह पाक ने उसको हुक्म दिया कि लिख दे, उसने पूछा ए रब क्या लिखूँ, हुक्म फरमाया
तमाम अशिया की तकदीर लिख दे क़यामत के कायम होने तक, तो उसने लिख दी। वो चल पड़ा और उसने लिखना शुरू कर दी और उसने सारी तकदीर इस कायनात के बनने से 50,000 पहले लिख दी। आज से नहीं, कायनात के बनने से, बिफोर द स्टार्ट। यानी आप और मैं, हम कहाँ, हमारा नाम क्या होगा, माँ बाप कौन होंगे, कहाँ पैदा होंगे, कब पैदा होंगे, कब मरेंगे, कहाँ मरेंगे, दरमियान में रिस्क कितना मिलेगा, एक एक चीज़ तकदीर में लिख दी गई 50,000 साल पहले। अच्छा, फिर रवायत में आता है, कुरान में आता है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में पैदा फरमाया और उससे पहले उसका अर्श पानी पर था। सूरह हूद आयत नंबर 7। अब मैं दो बातें, ये पानी कैसा था जिस पे अल्लाह का अर्श था, वल्लाह आलम, इसका बेस्ट आंसर है कोई नहीं जानता सवाए अल्लाह के। और वो अर्श क्या है जिस जो पानी पे था, अर्श के बारे में हम सिर्फ बहुत ही कम जानते हैं और ना आज उसकी तफसील में जाना मकसूद है। अल्लाह ताला की तख्लीकात में से या अल्लाह की बनाई हुई अशिया में से बहुत ही अजीम व शान जो शय है वो अर्श है। बाज़ लोगों का कहना है कि सबसे अजीम और सबसे बड़ी शय जो है अल्लाह की मखलूक़ात में से वो अल अर्श है, अल्लाह का तख्त। मगर वो क्या है तख्त, उसकी क्या तफसील है, उस ठीक है, वो हम उसकी तफसीलात नहीं जानते। बाज़ अहादीस में अर्श के पायों का भी ज़िक्र आता है, ठीक है, मगर वो पाए कैसे हैं, ज़ाहिर है हमारी इन कुर्सियों के जैसे नहीं है, ना हम उन पर मिसाल पे, उन पर कयास भी नहीं करते। वल्लाह आलम, इसका बेस्ट जवाब है वल्लाह आलम। बहरहाल, हाँ, इसी सूरह हूद की आयत नंबर, इसी आयत नंबर 7 में जहाँ अल्लाह ने यह बताया, साथ ये भी बता दिया, और ये काम की इन्फॉर्मेशन थी, असली इन्फॉर्मेशन ये थी जिसको जो हमारे लिए अमलन अहम है, बाकी सारों को हमने बस जानना और मानना फ़र्ज़ है। क्यों बनाया ये बता दिया, लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि तुम्हें आज़माए, यानी ये सारी कायनात जो बनाई है इसलिए बनाई है कि हमजा साहब आपको आज़माया जाए कि आप कैसे अमल करते हैं। सिर्फ मेरे अकेले के लिए नहीं, अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ तमाम जितने इंसान हैं, हर शख्स अपना नाम लेकर इस आयत को पढ़ सकता है, हर इंसान, ठीक है। इस कायनात को बनाने का हमारे लिए क्या मकसद है, हमसे क्या रेलेवेंट है, कि हमारी आजमाइश हो रही है, हमारा टेस्ट और एग्ज़ाम हो रहा है, ठीक है, और ये जानना हमारे लिए ज़रूरी था। और भी उसकी कोई मसलियतें होंगी, वो बादशाह है, एक चीज़ से कई कई काम लेता है ना। हम मेडिकल में जानते हैं कि हड्डी से जो है वो कितने काम लिए जाते हैं, इंसान के अंदर हड्डियाँ बनाई, उससे इंसान की शक्ल वाजे हो जाती है, उससे इंसान को जो है एक मजबूती हासिल होती है, और मूवमेंट में हड्डियों का बड़ा अहम रोल है, हड्डियाँ और जोड़ ना हो तो हरकत ही नहीं हो सकती, ठीक है, मसल्स उसी पर अटैच होते हैं, बड़ी चीज़ें, और उन्हीं हड्डियों से उनके अंदर खोल के देखें तो खून भी वहीं बनता है, फिर खून से साथ कुव्वत मुदाफ़ियत भी वहीं से आती है, तो बहुत चीज़ें एक हड्डी से इंसान अल्लाह पाक जो है वो लेता है, काम लेता है। तो अल्लाह की और भी कोई मसलियतें होंगी जिनका जानना हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, ये समझ लीजिए। बादशाह अल्लाह है और हम रियाया, और रियाया को ये नहीं कहना चाहिए कि बादशाह पहले हर हुक्म की तफसीलात हमें समझाए फिर मानेंगे, तो ऐसे तो पूरा मुल्क ठप हो जाएगा ना, बिल्कुल काम ही नहीं चलेगा। और अगर हर सिपाही ये कहे कि जनरल साहब का जो हुक्म मेरी समझ में नहीं आता मैं उस पर अमल नहीं करूँगा, तो ऐसी फ़ौज तो जंग लड़ चुकी है ना, ऐसे सिपाही का कोर्ट मार्शल होगा, तो भाई इस तरह काम नहीं होता। पहले समझ लें कि भाई आपका खुदा कोई है कि नहीं है, अगर है तो फिर उसकी बात माने, जब मानेंगे तो अक्सर ही होता है कि मानने के बाद मसलतें वाजे होती हैं, ठीक है, बल्कि होती चली जाती हैं। तो सबसे पहले ये कि मानना ज़रूरी है। अच्छा जी, अब हम शुरू करते हैं इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद, बेहद मुख्तसर है यकीन करें, इस तमहीद के बाद इंशाअल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा शुरू करते हैं। आदम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र अल्लाह सुबहाना व ताला ने कुरान पाक में 9 सूरतों में 25 आयात में नाम के साथ फरमाया है। 25 आयतें ऐसी हैं जिनमें आदम अलैहिस्सलाम का नाम आया है, ठीक है, और ये स्टोरी ऑफ द स्टार्ट है, दिस इज़ हाउ एवरीथिंग स्टार्टेड, हर चीज़, ये सारा किस्सा इस तरह शुरू हुआ था। और ये बनी नौ इंसान का, वो कहा करते हैं, प्रोटोटाइप किस्सा है, हर इंसान ने इस किस्से से गुजरना है, हर इंसान ने आदम अलैहिस्सलाम के किस्से से गुजरना है, ये समझ लीजिए। इसीलिए अल्लाह पाक ने 25 दफ़ा इनका जिक्र फरमाया, खामखा भी नहीं फरमाया,
बहुत ही अहम बात है हर इंसान के लिए। ये इंतहाई रेलिवेंट किस्सा है, ये हमारा किस्सा है, हमारी कहानी है, ठीक है। इसको इंतहाई तवज्जो से सुने, ये बेहद अहम है। तो अभी 10 मिनट हुए ना, 10 मिनट रहते हैं। अच्छा ओके, तो फिर तो हम आज कहीं नहीं पहुंचे अभी तक। ओके, तो ये जानना, आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा जानना, ये जो मैंने कहा है, ये जब आप सुनेंगे, हम शायद एक दो लेक्चर इसमें लग जाएं या उससे भी ज़्यादा, तो वो हमें पता चलेगा कि ये हमारा ज़ाती किस्सा है। इनमें से हर जो आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा है वो तो बिल्कुल हमारा, हर इंसान का अपना किस्सा है। इससे पहले कि हम आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ें, एक किस्सा है जो आदम अलैहिस्सलाम की इस पैदाइश से गालिबन बाज़ मुफस्सिरीन का ख्याल है कि पहले पेश आया। ठीक है, अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, वाइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, ऐसे ही है जी। तो जब अल्लाह पाक ने मलाइका को कहा, फरिश्तों को कहा कि मैं ज़मीन में खलीफा, एक खलीफा पैदा करने लगा हूँ, तो बाज़ उलमा ने लिखा है कि इससे पहले एक वाक़या पेश आया और वो वाक़या कुरान करीम में आया। फिर उसकी टाइमिंग जो है वो उलमा की राय है, वाक़या तो पूरा कुरान में आया और वो वाक़या है, उसको कहते हैं वाक़या अमानत। और वो वाक़या क्या है, अल्लाह पाक सूरह अहज़ाब में फरमाता है आयत 72, इन्ना अरदनल अमानता अला समावाती वल अर्द वल जिबाली, बेशक हमने पेश की ये अमानत आसमानों पर और ज़मीन पर और पहाड़ों पर, फअबैना अन यहमिलनहा, तो उन्होंने उसे उठाने से इनकार कर दिया, व अशफ़क़ना मिन्हा, और उससे डर गए, व हमलहा अल इंसान, और इंसान ने उसे उठा लिया, इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, बेशक इंसान बहुत ज़ालिम और बड़ा जाहिल है। तो हाज़रीन, ये है असली कोर किस्सा, ये हमारा सबसे बुनियादी किस्सा है। ये आयतें हमें बताती हैं, ये आयत हमें बताती है कि ज़मीन में इंसान का मिशन क्या है, इस दुनिया में आपकी और मेरी हकीकी हैसियत क्या है। अगर हम इसको नहीं समझेंगे और किसी और हैसियत में ज़िंदगी गुजारते रहेंगे, तो नाऊज़ु बिल्लाह अपने हाथों अपना मुस्तक़बिल तारीख कर रहे हैं, अपने फ्यूचर को बर्बाद कर रहे हैं। ठीक है, ये हमारी असल जो है मिशन स्टेटमेंट है कि हमारे ज़िम्मे एक अमानत की गई है जिसे हमने अदा करना है, हर इंसान के ज़िम्मे, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है सिवाय उसके कि जिसके पास, जो बेचारे मेंटली रिटार्टेड हो या कोई और बात हो, बाकी हर इंसान इसका मुकल्लफ है, सही है ना। तो इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन ने बहुत कलाम किया है, हर मुफस्सिर ने इसमें बड़ा बहुत ज़्यादा तफसील से लिखा है और बहुत अच्छा लिखा है और पढ़ने के लायक है। और लेकिन बहरहाल मैं आपको उसका बिल्कुल मुख्तसर सा खुलासा सुनाऊंगा, क्योंकि टाइम नहीं है, वरना तो पूरा लेक्चर इसी पे लग जाएगा। तो इंसान की तख्लीक के वक्त, बल्कि उससे भी पहले, अल्लाह सुबहाना व ताला ने, मैं आपको एक खुलासा सुना रहा हूँ, अल्फाज नहीं है, किसी हदीस के अल्फाज नहीं है, मगर मुख्तलिफ अहादीस और रिवायात को इकट्ठा करके और तफासिर को, उसके सिर्फ आपको एक खुलासा सुना रहा हूँ। अल्लाह सुबहाना व ताला ने अपनी तमाम अजीमुशान मखलूक़ात को एक दिन एक मामला पेश फरमाया। ठीक है, अक्सर ये याद जान लें कि जमहूर उलमा के नज़दीक ये वाक़या एक्चुअली पेश आया है, जिस तरह अल्लाह ने बताया है, बहुत खास ये राय है, किसी बहुत रेयर किसी की राय है कि शायद ये एक मजाजी इस्तआरे के तौर पे अल्लाह ने बताया, लेकिन जमहूर की राय यही है कि ये वाक़या एक्चुअली पेश आया इसी तरह। तो अल्लाह सुबहाना व ताला ने आसमानों को, और गालिबन आसमानों के अंदर जितने भी अजराम पाए जाते हैं, सूरज चाँद सितारे, इनको भी गालिबन, और ज़मीन को बज़ात खुद ये अर्थ जो हमारी है, और ज़मीन के अंदर पहाड़ों को, एक दिन अल्लाह सुबहाना व ताला ने ऑप्शन पेश की। ठीक है, और बाज़ उलमा ने कहा है क्योंकि इस आयत में तरतीब है, इसलिए पहले आसमानों को पेश की, फिर ज़मीन को, फिर ज़मीन के बाद पहाड़ों को, ठीक है, हो सकता है, वल्लाह आलम। और उनको कहा कि मैं तुम सबको एक इख्तियार देना चाहता हूँ और एक अमानत है जो मैं तुम में से किसी एक के सपोर्ट करना चाहता हूँ, जो आगे बढ़कर ले ले,
ठीक है, जो इसको अख्तियार कर ले, मैं एक अमानत तुम्हारे सुपुर्द करना चाहता हूँ। ठीक है, तो उन्होंने अर्ज़ किया कि अल्लाह क्या अमानत है? तो बताया गया कि अल्लाह ताला के अहकामात तुम्हें दिए जाएंगे, एक ख़ास दर्जा अकल और शऊर अता होगा, बाकी तमाम मखलूकात तुम्हारे ताबे कर दी जाएंगी, और ये इख्तियार भी मिलेगा कि चाहो तो इन अहकामात को मानो और उसके मुताबिक चलो, और अगर ना चाहो तो नाफरमानी करने की भी आज़ादी होगी। अच्छा, अब और मौसरी ने लिखा है कि अहकामात शरीयत को उठाना और उनकी पाबंदी करना इख्तियार के साथ, ये अमानत है। बाद मौसरी ने ये लिखा, दोनों बातें ठीक है, एक ही बात है। ठीक है, और तो और अगर तुम फरमाबरदारी करोगे तो वो इनामात मिलेंगे जो कभी और किसी को नहीं मिले होंगे, और वो दर्जात और वो तरक्की नसीब होगी, और वो अल्लाह का कुर्ब नसीब होगा जो और किसी को नहीं मिला होगा, और हमेशगी की मेरी रज़ा और नेमतें होंगी जो दायमी और ला इंतहा होंगी। ठीक है, और अगर नाफरमानी करोगे अपने अख्तियार को इस्तेमाल करके तो ऐसी सज़ा और ऐसा अजाब होगा जो इससे पहले कभी किसी को ना मिला होगा, और ऐसी तकालीफ और मुसीबतें और अदबी और अबदी बदबख्ती ऐसी होगी जो शदीद गम और तकलीफ और अलम का सबब होंगी। तो ये समझ लो, ये है पूरा उस अमानत का मामला। इख्तियार मिलेगा, चाहो तो मानो चाहो तो ना मानो, और अगर मानोगे तो इनाम बहुत बड़ा है, और ना मानोगे तो सज़ा भी बहुत बड़ी है। अच्छा, तो आसमान और ज़मीन और पहाड़ और उसके अंदर और जो भी दूसरी मखलूक़ात थी वो सब डर गए, और उन्होंने कहा कि या अल्लाह, इताअत तो हम आपकी अब भी कर रहे हैं पूरी रग़बत के साथ, मगर इख्तियार मिलने पर जो अजाब और सज़ा की वईद है उसकी ताकत नहीं है, उसकी ताकत नहीं है। ठीक है, जहन्नम की जो है और सज़ा की जो मामला है इससे हम डरते हैं, और हम ऐसे ही चलने पर राजी हैं। ठीक है, असल में इस कायनात का एक प्रिंसिपल है, ये आप उस प्रिंसिपल को भी समझ लीजिए, ये कायनात ज़ीरो टॉलरेंस के प्रिंसिपल पर चल रही है। ज़ीरो टॉलरेंस से मुराद है इस कायनात में किसी को, इंसान हज़रत इंसान के अलावा और जिन के अलावा, किसी और मखलूक को नाफरमानी करने की इजाज़त नहीं है। ठीक है, ये समझ लीजिए, इसकी थोड़ी सी तफसील मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि इस कायनात में ज़ीरो टॉलरेंस प्रिंसिपल है, किसी मखलूक को अपनी मर्ज़ी करने की इजाज़त नहीं है। और सूरज बेचारा जो है वो करोड़ों नहीं अरबों साल से हर रोज़ एक ख़ास स्पीड से खुद घूम रहा है, ठीक है, जिसे कहते हैं एक्सिस पे मूवमेंट कर रहा है, लट्टू की तरह घूमे जा रहा है बेचारा, कई हज़ारों मील फी घंटे की रफ्तार से, और पूरे सोलर सिस्टम को लेकर भी पता नहीं कितने लाखों मील पे घूमे चले जा रहा है, और रोज़ मगरिब मशरिक से निकलता है, मगरिब में गुरूब होता है। कभी सूरज को ये नहीं कहा बेचारे ने उसने कि जी मैं तीन दिन छुट्टी पर जा रहा हूँ, मेरा नहीं दिल कर रहा आने का, है ना, आज मैं थक गया हूँ, मेरा दिल नहीं कर रहा। ठीक है, इसी तरह चांद सितारे तमाम बड़े बड़े जो हैं कायनाती जो कॉन्स्टलेशंस हैं, जो आसमानों पर सितारों की फॉर्मेशंस हैं, वो इतनी एक्यूरेट हैं और इतनी बाकायदगी से निकलती हैं कि आज से कई हज़ार साल पहले, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से भी बहुत पहले, एक तहजीब थी साउथ अमेरिका में, उनका नाम था मायंस, बड़ा मशहूर है ये किस्सा उनका, अक्सर लोगों को पता भी होगा। तो मायंस ने जो कैलेंडर बनाया है वो 26,000 साल पर के लिए वो एक्यूरेट है, 26,000 ईयर्स का मुस्तकबिल का कैलेंडर उन्होंने बना दिया कि भाई ये इस उस पर आप देख के मालूम कर सकते हैं कि फ़लाँ सन में फ़लाँ दिन इतने बजे इस वक्त फ़लाँ सितारा फ़लाँ मकाम पे होगा, इस कदर वो एक्यूरेट है। ये आज से हज़ारों साल पहले इतनी जो है इतनी ज़्यादा बाकायदगी है कि आप उसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो किसी मखलूक को नाफरमानी की इजाज़त नहीं है। तो ये बेचारे जो जितने भी आसमान सूरज चांद वगैरह जो भी थे और पहाड़ और ज़मीन, इनको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल अपील ही नहीं किया कि हम जो है, ये बेचारे डर गए, उन्होंने कहा तो निरी बर्बादी होगी अगर जहन्नम में जाना या नाऊज़ु बिल्लाह अल्लाह की सज़ा, इसकी हमारे अंदर ताकत नहीं है। तो उन्होंने बेचारों ने उसी को फोकस किया और नहीं मान सके। तो उलमा ने लिखा है कि हज़रत इंसान जो इन सब के मुकाबले में है ना, माउंट एवरेस्ट कितना है, 29,500 फीट, तकरीबन 30,000 ही है ना, तो और इंसान कितना है, 6 फुट,
इंसान आगे बढ़ा और पहाड़ और ज़मीन कितनी बड़ी है, तो 25 पता नहीं कितने हज़ारों 25,000 मील उसका सरकमफ्रेंस है, और आसमान की तो कोई इंतहा ही नहीं है। ये सब जहाँ थक गए और हार गए और डर गए, तो ये चंद फुट का इंसान आगे बढ़ा और इसने कहा कि ऐ मेरे रब, जो आपका कुर्ब और तरक्की पाने की उम्मीद है उसकी बुनियाद पर मैं इस बात को कबूल करता हूँ और मैं ये अमानत को उठाऊँगा, ठीक है। लिहाजा ज़मीन को उसका मकाम चुना गया और यहाँ उसे अल्लाह का खलीफा बनाया गया और दूसरी मखलूक़ात को उसके ताबे कर दिया गया। तो अमानत किसे कहते हैं, तफसीर उस्मानी में लिखते हैं मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब कि अमानत इस बात को कहते हैं कि पराई चीज़ को रखना अपनी ख्वाहिश नफ्स को रोक कर। आपने किसी की पराई चीज़ रखी तो पराई चीज़ का क्या चीज़ है, वो अल्लाह का हुक्म है और इंसान ने उसे अपने अंदर रखना है और उसे नशो नमा देनी है और उसे तरक्की देनी है और उसके मुताबिक पूरी ज़िंदगी गुजारनी है, ठीक है। अब देखें ये भी कैसी अजीब बात है कि हमें लगता है कि ये आसमान ज़मीन पहाड़ ये बेजान हैं, ये बेशऊर हैं, मगर अल्लाह सुबहानहू व तआला के साथ उनका पूरा इंटरेक्शन है। अल्लाह के नज़दीक अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है कि कोई मखलूक नहीं है मगर ये कि वो अल्लाह की तस्बीह करती है, हर हर मखलूक अल्लाह की तस्बीह बयान करती है, और लेकिन तुम उनकी तस्बीह समझ नहीं सकते, ठीक है। हमें नहीं पता पहाड़ किस ज़बान में अल्लाह से गुफ्तगू करते हैं और ज़मीन और आसमान। तो बहरहाल अल्लाह सुबहान व तआला ने ये अमानत हमारे सुपुर्द की है, वी आर ऑन दिस अर्थ ऑन अ मिशन, ये समझ लीजिए हमारा असल मिशन है। अगर हम इस मिशन को नहीं समझेंगे तो वो बात है जिसे अल्लाह ने कहा कि इंसानों की अक्सरियत जाहिल और लाइल्म है, ज़लूमन जहूला है। होता यह है कि हमें अक्सरों को ये वाक़ पता ही नहीं है, ये अपने मिशन की हैसियत ही नहीं पता, ऐसे ही है ना। तो जब पता नहीं है तो हमारे सारे आमाल जो हैं वो जुल्म, यानी जुल्म असल में अरबी ज़बान में कहते हैं गलत कारी को। जुल्म का मुराद होती है किसी चीज़ को उसके गलत इस्तेमाल में लाना, इसको कहते हैं जुल्म, ठीक है। जिस चीज़ के लिए वो नहीं बनी उससे वो इस्तेमाल करना, ये है जुल्म असल में, ये है। या जो उसका हक बनता है उसे ना देना, ये भी जुल्म कहलाता है। उर्दू में जुल्म थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो अपना हक तो ये था, हर इंसान के ऊपर ख़ुद अपना ये हक था कि इस तरक्की और कामयाबी को हासिल करने में पूरा ज़ोर लगाता है, जिसके लिए उसने रोज़ अज़ल आमादगी की थी, वॉलंटियर किया था। ये वॉलंटरी हमें मिला है, ठीक है। अल्लाह ताला ने वॉलंटियरली मांगा था, पूछा था भाई किसी को चाहिए तो बताओ, ज़बरदस्ती नहीं की थी। ख़ुद हमने ये मिशन अपने सर पर उठाया है और अब उसको भूल गए, कैसी अजीब बात है। ये हमारी जॉब डिस्क्रिप्शन है और हम इसकी जगह दूसरे काम किए जाएँ, इसको अहमियत ही ना दें। तो ये हमारा हक था कि इसमें पूरा ज़ोर लगाते और उन दर्जात और कामयाबियों और तरक्कियों को और जन्नतों को हासिल करने की कोशिश करते हैं इसके ज़रिए। मगर इंसान बेवकूफ़ इसी कमरा इम्तहान को सजाने संवारने में लग गया जहाँ उसे टेस्ट के तौर पर भेजा गया था, वो इसी को सब कुछ समझ के बैठ गया। ये सब कुछ नहीं है भाई, इससे हमने कुछ हासिल करना है, ये समझ लीजिए। तो लिहाजा सबसे बढ़कर ख़ुद अपने ऊपर उसने जुल्म किया इंसान ने। ये इंसानों की अक्सरियत को अल्लाह ने यहाँ फरमाया इन्नहु कान ज़ुलूमन जहूला, कि वो जुल्म करते हैं क्योंकि वो जाहिल हैं, इस अपने मिशन को जानते ही नहीं हैं। आज के बाद हमने इस मिशन को नहीं भूलना भाइयों, ये सबसे पहला अहम तरीन सबक है, ये हमारी ज़िंदगी का सबसे अहम मामला, ये एक्चुअल मामला, यही तो मामला है और तो कोई मामला है ही नहीं, ये असल हकीकत है। चलें अब हम आते हैं सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की एक्चुअल क्रिएशन की तरफ। मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह सुबहान व तआला ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में एक खलीफ़ा बनाने लगा हूँ। अच्छा, अब खलीफ़ा जो है, पहली बात तो यह है कि खलीफ़ा के क्या माने, खलीफ़ा के माने हैं, खलीफ़ा खलफ़ से है और इसके दो माने हैं। पहले ये कि जो किसी के बाद आए, सक्सेसर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सक्सेसर। और दूसरे माने हैं कि जो किसी का नायब हो, डेप्यूटी, क्या कहेंगे इंग्लिश में, डेप्यूटी, नायब, उर्दू में भी अरबी में भी नायब कहते हैं। और इसकी ज़िद है सलफ, प्रेडेसेसर, ठीक है। और इसीलिए पहली तीन नस्लों को सलफ सालेहीन कहा जाता है, सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, ताबईन और तबा ताबईन, ठीक है। तो इसलिए उनको कहते हैं सलफ सालेहीन। तो ये हमें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस ज़मीन में खलीफा बनाया, पहली बात ये पता चली। दूसरी बात पता चली कि इंसान को बनाया ही ज़मीन के लिए गया था। अक्सर हम समझते हैं कि भी जन्नत में बनाया था, फिर वो गलती की वजह से निकले गए वरना आज तक वहीं होते। तो
इसमें भी आगे कलाम हम करेंगे गालिबन अगली दफ़ा कि वो जन्नत कहाँ थी और वो जन्नत वाला क्या किस्सा था। लेकिन ये समझ लीजिए कि असल में जो हमारा वर्क प्लेस है जिससे हमने अपनी तनख्वाह हासिल करनी है, हमारी तनख्वाह क्या है? जन्नत, ठीक है। और ये दुनिया हमारी वर्क प्लेस है, यहाँ सिर्फ काम करके इससे जन्नत बनाने आए हैं, और अगर नहीं बनाएंगे तो नाउज़ बिल्लाह दूसरी जगह जाना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी जगह तो बहुत बुरी जगह है, तो ये इसको समझ लीजिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस खलीफ़ा की तफसीर में फ़रमाया कि मुराद है कि इंसान अल्लाह का नायब है और उसका काम है कि ज़मीन में अल्लाह की मर्ज़ी को नाफिज करे। आप याद जानते हैं अच्छी तरह ये बात याद रखें कि जो नायब होता है वो असली बड़े के, असल हुक्मरान के ताबे होता है ना। और जो अहकाम बड़ा उसे देता है, असल हाकिम हेड, तो उन्हीं अहकाम को वो उनकी तनफीज़ करता है, वो आगे पहुंचाता है। उसमें लिमिटेड हद तक उसको कुछ आज़ादी मिलती है, इसको इससे ये काम ले लो, उससे ये काम ले लो, लेकिन अपने बड़े के, असल हेड के अहकाम से तजावज़ और नाफरमानी करने का उसे इख्तियार नहीं होता है। ऐसे ही है ना, वो तो बड़े का अहकाम को नाफिज कर रहा है। अगर जो नायब है वो ख़ुद को मालिक समझ बैठे और अपने अहकाम जारी करना शुरू कर दे, ठीक है, मसलन किसी फ़ौजी यूनिट में, जिस नायब किसको कहते हैं, 2IC सेकंड इन कमांड, तो वो कमांडिंग ऑफिसर के बजाय समझे मैं ही हूँ जी। अब ज़ाहिरन तो वही है, वही सारे अहकाम दे रहा है, CO तो अपने दफ्तर में बैठा बेचारा, तो उसका क्या हाल होगा? बर्बाद हो जाएगा सब कुछ, है ना। या बजाय असल मालिक के किसी और को मालिक तस्लीम कर ले और उसकी मर्ज़ी पर चलने लग जाए। अब घर किसी और का है, ठीक है, और वो बाहर से किसी और की मर्ज़ी पर चलने लग जाए, तो ये, तो ये सारे अफ़ाल अगर इस तरह वो करेगा जो नायब है, तो उसको कहा जाएगा इसने बगावत और गद्दारी की है। इसको कहेंगे क्या? बगावत और गद्दारी। तो ये रवैया ठीक नहीं है। वाहिद सही रवैया ये है कि वो अपने मालिक के अहकाम पर चले, ख़ुद भी चले और उन्हीं को नाफिज करे, ठीक है। और याद रखें जो नायब होता है वो मालिक को जवाबदेह होता है, उसके ये नहीं होता कि बस जो मर्ज़ी करे, ये अहम बात है, ठीक है। तो ये पहले मफहूम है जो सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से माखूज़ है, और यही हमारा इस ज़मीन पे ये हमारा मिशन है। ये अब आपने समझ लिया। और हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक और बात बताई, वो फरमाते हैं कि इसकी ये भी माने हैं कि वो नस्ल बाद नस्ल आएंगे खलफ से। खलफ का मतलब है कि एक के बाद दूसरा सक्सेसर होना, एक दूसरे के खलीफा होंगे। फरिश्तों की तरह नहीं है कि फरिश्तों के यहाँ तो कोई शादी ब्याह और नस्लों का तसव्वुर ही नहीं है, एक दफ़ा पैदा हो गए तो हो गए, है ना, उनमें तो कहते हैं नरो मादा ही नहीं होते। तो ये इस मानी की भी तईद कुरान करीम से होती है। अल्लाह पाक जहाँ कौम आद का जिक्र फरमाता है, सूरह अल आराफ में फरमाता है वजअलकुम खुलफा मिन बाद कौम नूह, और तुम्हें कौम नूह के बाद खुलफा बनाया, यानी तुम्हें उनका जानशीन बनाया, तुम उनके बाद आए हो। और फिर उसके बाद यही लफ्ज़ समूद के लिए भी आया, तो ये भी मुराद हो सकती है। बाज़ लोगों का ये भी ख्याल है कि क्योंकि पहले ज़मीन में जिन्नों को भेजा गया था और जिन्नों के बाद इंसान को ताकत बख्शी गई, तो लिहाजा जिन्नों के हम खलीफा हैं, यानी उनके बाद आने वाले हैं। ये सारे माने दुरुस्त हैं, लुगवी एतबार से भी और हकीकत के एतबार से भी ये सारे माने दुरुस्त हैं। हमारा मिशन वही है जो इब्ने मसूद ने बताया, और तारीख़ी एतबार से नसल बाद नसल और इस तरह जो जो सिलसिला चल रहा है वो वैसे ही जैसे इबन अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा ने इन सब ने जैसे बताया। तो फरिश्तों ने पहली बात, दूसरी बात ये कि फरिश्तों से अल्लाह सुबहानहु व तआला ने मशवरा नहीं किया था। अल्लाह सुबहानहु व तआला मशवरा नहीं फरमाता, अल्लाह पाक मशवरे से बहुत बालातर है, ठीक है, ठीक है, वो इस पूरी कायनात का रब है, मशवरे का मोहताज नहीं है। तो उसने फरिश्तों से मशवरा नहीं किया था, फरिश्तों को इन्फॉर्म किया था, क्योंकि इसमें फरिश्तों का बड़ा अहम रोल होना है, तो उनको बताया जा रहा है कि ये मामला होने लगा है। तो फरिश्तों ने आगे से क्या कहा, उन्होंने पूछा क़ालू अतजअलु फीहा, उन्होंने कहा आप इसमें बनाएंगे, या तो इसमें बनाएगा अल्लाह के साथ। ये भी याद रखें, उलमा ने लिखा है कि अल्लाह को अगर तू कह के भी बुलाएं तो, क्योंकि ये वाहिद का सीगा है, वाहिद मुखातिब का सीगा है, इसलिए बेअदबी नहीं है, ये समझ लीजिए, और ठीक है, दिल में अदब होना ज़रूरी है, लेकिन ये वाहिद के लिहाज से ठीक है। तो फरिश्तों ने कहा कि तू उसमें, यानी ज़मीन में बनाएगा, भेजेगा किस,
मई युफ्सिदु फीहा, एक ऐसी ज़ात को जो इसमें फसाद करेगा, व यस्फिकु दिमाग और खून बहाएगा, व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, और हम तो तेरी तस्बीह हम्द के साथ और तेरी पाकी बयान कर ही रहे हैं। तो पहली बात यह कि फरिश्तों ने एतराज़ नहीं किया, ये एतराज़ नहीं है, ऑब्जेक्शन नहीं है। अगर कोई अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म पर एतराज़ करे तो ये कुफ्र है, और फरिश्ते हर गुनाह से पाक हैं। ये सिर्फ सवाल है, इसको कहते हैं इस्तफहाम। वो समझना चाहते थे कि इसकी क्या मसलहत है। देखिए नीयत से कितना बड़ा फ़र्क पड़ जाता है। अगर यही सवाल वो एतराज़ की नीयत से करते हैं तो बिल्कुल और मामला हो जाता है ना, नीयत से बहुत फ़र्क पड़ता है। तो ये उनका क्वेश्चन है भाई कि या अल्लाह, ये हमें समझ नहीं आई कि इससे क्या मसलहत है और ये कैसे होगा, और इसमें तो गड़बड़ों का भी अंदेशा है। दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि आखिर फरिश्तों को कैसे पता चला कि इंसान ये सब कुछ करेगा। जो कुछ फरिश्तों ने कहा है ये बड़ी एक्यूरेट प्रेडिक्शन है, वैसे हकीकत के अतबार से तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। आप अगर कोई तारीख की किताब पढ़ें तो निरी जंगों की इसमें कहानियाँ होती हैं, ज़्यादातर जंगें, और फिर या जंगें या बादशाहों ने किस तरह एक दूसरे को कत्ल किया और उल्टाया, ठीक है निरे फसाद और खून बहाने की तारीख है इंसानी तारीख, इसमें कोई शक नहीं है। कहा बिल्कुल ठीक था फरिश्तों ने, तो उन्हें कैसे पता चल गया, ये अजीब बात है। तो इसके जवाब में मुफस्सिरीन ने लिखा है कि पहली बात तो ये कि इंसानों से पहले ज़मीन पर जिन आबाद थे, ठीक है, और उन्होंने इस इख्तियार को बहुत, उनके भी इख्तियार दिया गया था और उन्होंने उसे बहुत मिसयूज़ किया था, बहुत बुरा इस्तेमाल किया था, बड़ी सरकशी, बड़ी खुरेजी, बगावतें की, जैसे इंसानों ने किया हुआ उन्होंने इससे भी ज़्यादा किया था। हार्ड टू थिंक ऑफ इट, लेकिन गलत किया था, मुश्किल है सोचना, लेकिन वो हमसे भी ज़्यादा फसाद करते थे। आखिरकार अल्लाह ताला ने नेक जिन्नात को और फरिश्तों को मामूर किया कि उनको सज़ा दें, और फिर जिन्नों को बियाबानों और जज़ीरों और समुंदरों के किनारों की तरफ निकाल दिया गया, जहाँ आज भी वो बसते हैं। आज भी जिन्नों के लिए बियाबान और इस किस्म के ये मकामात हैं। और इस मुहिम में नेक जिन्नों का सरदार अज़ाज़ील नामी एक जिन था, जिसने बहुत अच्छा किरदार अदा किया था, ठीक है। तो बहरहाल फरिश्तों को ये सारा मामला मालूम था, इसीलिए वो पूछ रहे थे कि पहले एक बाइख्तियार मखलूक ज़मीन में ये कुछ कर चुकी है, अब फिर एक और बाइख्तियार मखलूक ज़मीन में भेजी जाएगी, और जिसको कि शहवत और गज़ब भी जिसके अंदर होगा। अल्लाह पाक ने उनको बताया था, और अल्लाह ने लिखा है कि अल्लाह ने तफसील बताई थी उन्हें। तो जब उसके अंदर ये दो चीज़ें होंगी कि शहवत भी है और गज़ब भी है, तो ये कैसे फसाद नहीं करेगा, ये भी उसी तरह ही करेगा। तो लिहाजा, और तीसरी बात ये कि जैसे कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि ये कायनात ज़ीरो टॉलरेंस के असूल पर, हमारे उस्ताद मोहतरम थे डॉक्टर जावेद मिर्ज़ा, वो कहा करते थे कि ये कायनात ज़ीरो टॉलरेंस के असूल पर कायम है, इसमें नाफरमानी टॉलरेट नहीं होती। तो ये आखिर ऐसी कायनात में इस बाख्तियार मखलूक की क्या गुंजाइश हो सकती है, ये भी ठीक जवाब है। और एक राय यह भी है कि ख़ुद अल्लाह ताला ने उनको ये बता दिया था कि भाई उसमें ये सारी चीज़ें, उसके अंदर ये सारी कैपेबिलिटीज़ होंगी। अच्छा, अब जो उन्होंने कहा, इसलिए फरिश्तों ने ये सवाल किया, अब जो उन्होंने कहा कि हम तो आपकी तस्बीह भी कर रहे हैं हम्द के साथ और तकदीस भी कर रहे हैं, तो इसका यह मतलब नहीं है कि वो कह रहे हैं कि खिलाफत हमें दी जाए, अपना हक नहीं बता रहे। फरिश्तों को खिलाफत में कोई दिलचस्पी नहीं है, ठीक है, उनका अपना एक सेट मकाम है, ठीक है, लालच वगैरह से और तमा से, हर्स से वो मुनज़्ज़ा हैं, वो ये चीज़ उनमें नहीं है, और अपने आप को मुस्तहिक नहीं बता रहे। बल्कि ये कहना मकसूद है कि हजूर वाला, आपके फरामीन की पूरी तामील हो रही है, हम आपके अहकामात पूरी सरगर्मी से बजा ला रहे हैं, और आपकी मर्जी मुबारक के मुताबिक पूरा जहान पाक साफ रखा जा रहा है, और साथ ही साथ हम आपकी हमद व सना और तस्बीह व तकदीस ज़बान से भी कर रहे हैं, अमल से भी कर रहे हैं, और पूरे जोश जज्बे से, पूरी जोश सरगर्मी के साथ कर रहे हैं और ज़बान से भी कर रहे हैं। तो अब किस चीज़ की कमी होगी कि जिसके लिए एक खलीफा बनाने की ज़रूरत हो, हम इसकी मसलहत नहीं समझ सके, मुराद ये है। तो अब तस्बीह और तकदीस में ये सारे माने शामिल हैं। तस्बीह के एक माने बड़ी सरगर्मी से काम करना भी है, खूब घूम, अच्छी तरह घूम फिर के सारा काम करना, और तकदीस के एक माने पाकी बयान करना है, तो दूसरे माने पाकी करना भी, किसी चीज़ को पाक करना भी है। तो ये सारे माने के एतबार से ये बिल्कुल ये मफहूम है। तो अब देखें अल्लाह ताला ने आगे से क्या फरमाया। अल्लाह ने फरमाया, कहा इन्नी अलमो माला तो अलमोन,
मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। भाई वो बादशाह है, वो मसलहत बताने का पाबंद नहीं है, इतना काफ़ी है कि रब जुल जलाल वल इकराम का ऑर्डर है, फ़िलहाल इतना काफ़ी है, करो, जब करोगे तो पता चल जाएगा। असल में अल्लाह को यह भी पता है, अल्लाह अलीमुल हकीम है, अल्लाह को यह भी पता है कि कब किस हकीकत और मसलहत को किस मखलूक पर खोलना है और कब इनको समझ आएगी। बाज़ औक़ात एक चीज़ बताने से समझ नहीं आती, बाज़ औक़ात क्या, अक्सर औक़ात बताने से समझ नहीं आती बल्कि करने से समझ में आती है, जब कर गुजरते हैं तो पता चलता है। तो अल्लाह को यह पता था, और फरिश्तों का तो ये मामला है कि वो ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युमरून, कि वो अल्लाह के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते और जो उन्हें हुक्म दिया जाता है वो पूरा करते हैं। तो अल्लाह ने फरिश्तों का भी ये मैंने बता दिया कैसे होगा, और जो मैं जानता हूँ आप नहीं जानते, कुछ मसलते हैं और वो उस वक्त अल्लाह ने ज़ाहिर नहीं की। वेरी गुड। अच्छा जी, अब आदम अलैहिस्सलाम की जो तख्लीक है उसके कुछ मरहले हैं जो कुरान करीम में कुछ नामों के साथ बयान हुए हैं, और हम कोशिश करेंगे कि उनमें एक तरतीब कायम करें। मैं तो नहीं कर रहा हूँ, उलमा ने की है, उलमा ने उसकी तरतीब बताई है। पहली बात यह कि अल्लाह पाक फरमाता है, और एक सूरह आले इमरान में, इन मसल ईसा इंदुल्लाह का मसल आदम खलकहु मिन तुराबिन ثم قال له كن فيكون। बेशक ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल अल्लाह के नज़दीक आदम जैसी है अलैहिस्सलाम। अल्लाह ने उसे बनाया मट्टी से, फिर कहा हो जा, तो वो हो गया। तो इससे पता चला कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मिट्टी से बनाया, और जगह भी आता है, और जगह भी मिट्टी से बनाने का जिक्र आता है। और अबू दाऊद और तिर्मिज़ी की एक हदीस है कि अल्लाह ताला ने तमाम ज़मीन में से, यानी ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों में से मुट्ठी लेकर, उस एक मुट्ठी मिट्टी लेकर उससे आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। और इसीलिए उन जगहों के लिहाज से लोग सुर्ख व सफ़ेद और स्याह और दरमियाने दर्जों के होते हैं, और इसी तरह अच्छे और बुरे और नरम और सख्त तबीयत वाले, और उसमें भी कुछ दरमियाने दर्जे वाले होते हैं। ठीक है, यानी मसलन कहीं कुछ लोगों में पहाड़ों की मिट्टी शामिल थी, कुछ में ज़मीनी मैदानों की, कहीं कुछ में सरसब्ज इलाकों की, कुछ में रेतीली ज़मीन की, कुछ में सख्त चट्टानों की, कुछ में नरम पानी वाली, जो यानी नरम मरतूब इलाकों की मिट्टी। तो इसी हिसाब से लोगों की फितरतें कुछ ना कुछ फ़र्क हुआ करती हैं, और इसी तरह उनके रंग भी तरह तरह के होते हैं। और आप देखते हैं कि एक माँ बाप के दो बच्चों के रंग और तबीयतें बाज़ औक़ात बिल्कुल फ़र्क होती हैं, है ना, बाज़ औक़ात बिल्कुल अलग अलग होती हैं। तो ये प्रॉब्ली वो उस मिट्टी का असर है जो पूरी ज़मीन के मुख्तलिफ हिस्सों से लेकर बनाई गई। तो ये थी मिट्टी, डस्ट, तुराब। ये है स्टेज वन, सबसे पहले मिट्टी इकट्ठी की गई। नंबर टू, जो सेकंड स्टेज है उसे कहते हैं तीन। ठीक है, अल्लाह सुबहाना ताला ने जो दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, और वो शैतान कहता है खलकताहु मिन तीन, तूने इसको तीन से बनाया। तो तीन उस मिट्टी को कहते हैं जिसमें पानी मिला दिया जाए, और पानी मिलाने से वो मिट्टी नहीं रह जाता, फिर वो क्या बन जाता है, गारा बन जाता है ना, उसे उर्दू में कहते हैं गारा, और इंग्लिश में कहेंगे क्ले। और पानी तमाम ज़िंदगी का बुनियादी अंसर है। वजअलना मिनल माई कुल्ल शयइन हई, सूरह अंबिया, कि हमने पानी से तमाम जिंदा चीज़ों को बनाया। और आप याद रखें, इंसान ओवरऑल 60% पानी का बना हुआ है। इस वक्त हमारी ज़िंदगी, हमारी बॉडी में, जिस्म में 60% क्या है, पानी है। दिल, दिमाग और फेफड़े और मसल्स, ये तो 70-80% पानी है। अल्लाह पाक का फरमान गलत कैसे हो सकता था। हत्ता कि हड्डी भी जो है वो कहते हैं 31%, हड्डी बिल्कुल खुश्क चीज़ लगती है ना, इंग्लिश में कहते हैं ड्राई एज अ बोन, इंग्लिश का मुहावरा है, हड्डी की तरह खुश्क। तो हड्डी भी 31% पानी है उसके अंदर। ये अल्लाह ने बनाया। नंबर तीन, ये सेकंड स्टेज थी। नंबर थ्री, तीन लाजिम, चिपकने वाली मिट्टी, लेसदार गारा, स्टिकी क्ले। इन्ना खलकना हम मिन तीन लाजिम, सूरह साफ़ात। असल में ऐसा गारा जिसे थोड़ी देर छोड़ दिया जाए, कुछ अरसा के लिए छोड़ दिया जाए, तो उसमें फर्मेंटेशन हो जाती है, जिससे चिचियाहट और लेस पैदा हो जाती है। ठीक है, अब उसको हाथ लगाएंगे ना तो उतरेगा ही नहीं, जब तक उसको अच्छी तरह धोएंगे नहीं। ठीक है, वो चिपक जाएगा हाथ पे। ठीक है, आम तौर पर गारे में अगर कोई ऑर्गेनिक मैटर मिला दें, मसलन भूसा वगैरह, तो
तो उससे उसकी ये शक्ल बनती है। और आज भी हमारे पाकिस्तान के गांव देहात में दीवारों और छतों पर इस तरह के गारे का, जो मट्टी और पानी और भूसा मिला के जब उसका वो बनता है गारा लेसदार, तो उसका लेप किया जाता है, ठीक है, उससे वो ना किसी हद तक वाटर प्रूफ हो जाता है, ठीक है। हमने भी ये खुद ये काम किया हुआ है, जब हम बलूचिस्तान में थे तो हमारे मेस की छत पर जनाब वो ऊपर उसको गारे की तहें बिछाई जाती थी, क्योंकि वहाँ बर्फ़बारी और बारिश हुआ करती थी जिस इलाके में मैं था, तो ये मुझे अच्छी तरह याद है। तो ये छतों पर और दीवारों पर उसका लेप किया जाता है ताकि किसी हद तक वाटर प्रूफिंग हो जाए। तो ये है तेन लाजिम, वो चिपक जाता है, वो है ही चिपकने वाली चीज़, तो उसमें वो चिपक जाता है। अच्छा, नंबर 4, सल सालिम मिन हम इम मसनून, सूरह हिजर और सूरह स्वाद दोनों में आता है। अगर लेसदार गारा ज़्यादा देर पड़ा रहे तो दो बातें होती हैं। नंबर 1, उसके अंदर एक स्मेल आ जाती है, बू पैदा हो जाती है, इसे बाज़ लोग सड़ांद भी कहते हैं, कह सकते हैं। और उसका रंग स्याही माइल हो जाता है, ब्लैक स्मूद मड, कीचड़ कह लें आप, काले रंग का कीचड़। अब वो कीचड़ बन गया, ठीक है, अब वो गारा और देर पड़ा रहा, अब वो बन गया कीचड़, इसे कहेंगे हमा इम मसनून। लेकिन हमा इम मसनून के साथ हुआ ये कि जब वो खुश्क होने लगता है तो वो सख्त हो जाता है, उसे कहेंगे ड्राई क्ले या ग्रिट। जब वो ज़्यादा देर पड़ा रहेगा तो खुश्क होकर सख्त होने लग जाता है, और अगर आप उसको ठोकेंगे ना तो उसमें से हल्की सी आवाज़ आएगी, क्लक से क्लिक होएगी, ठीक है, क्रैकिंग साउंड आएगी। तो ये अब जब उसमें सख्ती आना शुरू हो जाए तो फिर उसको कहेंगे सलसालिम मिन हमा इम मसनून। और आखिरी स्टेज है सलसालिन कल फ़ार, सूरह रहमान में आया, और साउंडिंग क्ले लाइक पॉटर्स क्ले, ठीक है, सख्त ठीकरे जैसी खनखनाती हुई पपड़ी जैसी बजने वाली मिट्टी। अरबी में तो आया सलसालिन कल फ़ार, अल्लाह ताला दो अल्फाज कह के फारिग हो गया है ना, अरबी में, अरबी ज़बान बड़ी जामे है, तो उर्दू में इसको उन्होंने मुफस्सिरीन ने लिखा सख्त ठीकरे जैसी खनखनाती हुई पपड़ियों जैसी बजने वाली मट्टी। हमाय मसनून में इसकी कंपोजिशन थी, और कल फ़ार उसकी सिफत है, ठीक है, यानी जिस चीज़ पर हाथ मारे तो आवाज़ पैदा होगी। तो ये उसको अगर आप जैसे जैसे पॉटर्स क्ले क्या होता है, जो जो बर्तन बनाने वाला कुम्हार होता है ना, जो जो बर्तन बनाता है, तो वो जब मट्टी से बर्तन, आप लोगों ने तो ये चीज़ें नहीं देखी हुई शायद, तो जब मट्टी से बर्तन बनाता है तो उसकी आखिरी स्टेज होती है कि उसको आप टक टक बजाएंगे तो वो टक टक उसमें से आवाज़ आती है, टन टन, ठीक है, खाली बर्तन में से, ठीक है, अब वो सख्त हो चुका होता है। असल में कुरान इंसान को उसकी औकात याद करा रहा है। बात क्या है, याद रखें, अरब में सलसाल को बिल्कुल एक बेकार चीज़ समझा जाता है, मट्टी कीचड़ बन गया, मड बन गया, ठीक है, थी उसमें क्या चीज़ उगेगी, कुछ भी नहीं, उसमें आप कुछ खेती बाड़ी नहीं कर सकते, खेती बाड़ी के लिए तो ज़रा नरम मिट्टी चाहिए होती है ना, ऐसे थोड़ी सख्त मिट्टी, और सख्त भी हो गई है, उसमें बीज अंदर जाएगा ही नहीं, उसमें से उगना क्या है। और अगर उन्हें उसी मिट्टी से या कीचड़ से तशबीह दी जाती तो ये बड़ी बेइज्जती की बात थी, ठीक है। तो आज भी अगर ज़मीन पर आप ऐसे किसी के साथ लड़ाई झगड़ा हो जाए, और किसी शख्स का इरादा हो कि दूसरे की अच्छी तरह इंसल्ट करूँ, इसकी बेइज्जती करूँ, तो क्या करते थे, अरब भी करते हैं कहीं कहीं, कि ज़मीन पर ज़ोर से पाँव मारें ताकि मुखातिब कर चेहरे पर, जो है ना, मुखातिब के चेहरे पर मट्टी और डर्ट जाके पड़े। तो ये बड़ी शदीद इंसल्ट इसको समझा जाता है, बड़ी तोहीन है ये। इंग्लिश में कहते हैं ना, किसी को कह रहा ना हकीर है, बेकार है, तो कहते हैं इज़ लाइक डर्ट, है ना, ऐसे ही कहते हैं ना, डर्ट है, बिल्कुल घटिया कोई चीज़ नहीं है। तो ये बड़ी इंसल्ट है ये, कि भाई कुछ भी नहीं है ये तुम्हारी, ये इस तरह तुम हो, तो ए इंसान ये तेरी असल औकात है, ठीक है, कि एक हकीर मट्टी और कीचड़ जिसमें बू भी थी, ठीक है, और स्याही माइल हो गया था, गर्दो गुबार की मानंद, ये तुम्हारी सारी स्टेजेस हैं जिनसे बन के तू अब बन के बन गया है और ख़ुद को कुछ समझने लग गया है। तो याद रखें कि हमारी असल हकीकत यही मट्टी है, इस मट्टी के हम बने हुए हैं, और इसी मट्टी में हमने दोबारा मिलना है, दोबारा जाके इसी में पहुँच जाना है। और हकीकतन हमारी कोई वैल्यू नहीं है हकीकत के अतबार से, इल्ला ये कि हमारी असल इज़्ज़त हमारी नस्बत में है। इस मट्टी की असल इज़्ज़त क्या है, इस मट्टी के स्ट्रक्चर की, उसकी नस्बत में है। अगर उसकी नस्बत अल्लाह के साथ हो जाए तो फिर वो इज़्ज़त वाला है, समझे, अब वो इज़्ज़त वाला बन गया,
तो अल्लाह पाक फरमाता है कि अल्लाह ने इंसान को अपने हाथ से बनाया। ये कुरान करीम में आता है कि ऐ इबलीस तूने उसको क्यों सजदा नहीं किया जिसे मैंने अपने हाथ से बनाया था। तो अब ये बहुत बड़ा शर्फ है, ये इंसान का पहला शर्फ है, दूसरा एक और भी आएगा अभी, लेकिन ये पहला शर्फ है कि अल्लाह ने इंसान को अपने हाथ से बनाया। चंद चीज़ों के बारे में कुरान और अहादीस को मिला के पढ़ें तो आता है कि उनको अल्लाह ने अपने हाथ से तख्लीक़ फरमाया और बाकी तमाम मखलूक़ात को अपने हुक्म कुन से पैदा फरमाया। तो जिनको अपने हाथ से पैदा फरमाया वो ख़ास है, ठीक है। नंबर वन तो इंसान, लिमा खलक़तु बियदैया, सूरह स्वाद आयत 75, आदम अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया। नंबर टू कलम, तबरानी और दारमी की रिवायत है मगर उसे सही कहा गया है कि कलम को अल्लाह ने अपने हाथ से तख्लीक़ फरमाया। नंबर तीन जन्नत अदन, सही मुस्लिम की रिवायत में आता है कि जो जन्नत अदन है जिसके लिए अल्लाह पाक जहाँ चाहता है अल्लाह पाक के हम वहाँ चले जाएँ, अल्लाह हमें वहाँ ले जाए खैर वाफिस से बग़ैर हिसाब और बग़ैर अजाब के, आमीन। तो उसको भी अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया। नंबर फोर वो अलवाह जो मूसा अलैहिस्सलाम को दी गई थी, ये भी सही मुस्लिम में आता है, ठीक है। ये रवायात से हदीस सही रवायात से साबित है कि मूसा अलैहिस्सलाम को वो जो थी अल्लाह ने ख़ुद लिख के दी थी, सुभान अल्लाह। और पाँचवें नंबर पर दारमी और बैहक़ी की एक रवायत है कि अर्श इलाही को भी अल्लाह ने अपने हाथ से तख्लीक़ फरमाया, ठीक है। तो ये इंसान का पहला बहुत बड़ा शर्फ है और हम अभी यहीं इंशाल्लाह इसको रोक देते हैं, एक घंटा तकरीबन पूरा हो गया है होने वाला है, तो इंशाल्लाह इससे आगे अगली दफ़ा पढ़ेंगे। अल्लाह सुबहान व तआला हमें इन तमाम चीज़ों को, अभी तो बहुत किस्से आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बाकी हैं, इंशाल्लाह हमने तो अभी बहुत थोड़ा पढ़ा है और बड़े दिलचस्प किस्से हैं और अजीबोगरीब और अहम बातें हैं बड़ी जिन्हें जानना ज़रूरी है। अल्लाह पाक हमें सही इल्म हासिल करने की तौफीक अता फरमाए, जो इल्म हासिल करें उस पर सच्चा और अच्छा आलम अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपने ख़ास प्यारे बंदों में शामिल फरमा ले, बग़ैर हिसाब किताब के जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमाए, आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।